देखो दोस्तों, इसने तो अपने पुष्पा को भाई नदी में डाल दिया भाई। देखो नदी में किस तरह से ये पुष्पा को घुमा रहा भाई। ये इस ट्रैक्टर का नाम है कौन सा भाई? इसने तो पुष्पा लिख रखा है इसका नाम। ये कौन सा ट्रैक्टर है भाई? बहुत खतरनाक ट्रैक्टर है भाई। नदी में इतनी गहराई में भाई किस तरह से चल रहा है भाई। इंजन भी पे इसे कुछ असर नहीं हो रहा भाई। बहुत डेंजर ट्रैक्टर है वाह भाई। और देखो इसका डैक सिस्टम देखो भाई कितना खतरनाक है भाई। डीजे कितने लगा रखे हैं भाई ने, वाह वाह भाई। मान गए तुझे यार, तेरे पुष्पा को और तुझे मान गए यार। एक पहिए पे घुमा रिया भाई पुष्पा को, नदी में घुमा रिया भाई। कितना कितना पानी, इंजन में पानी भर रहा, फिर भी इंजन पे कोई असर नहीं पड़ रहा पुष्पा के। पुष्पा भाई पुष्पा झुकेगा नहीं साला।